दोस्तों, आप निशु देशवाल को जानते होंगे, तो आज हम निशु देशवाल की कार कलेक्शन के बारे में बात करने वाले हैं। निशु देशवाल के पास दुनिया का सबसे बड़ा कार कलेक्शन भी है, लेकिन उसे देखने से पहले निशु देशवाल को जो भी मिस करता है वह वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जो निशु भाई को मिस नहीं करता वह वीडियो से दूर ही रहना। निशु भाई की तीसरी सबसे महंगी कार महिंद्रा थार, जिसकी कीमत 20 लाख रुपए है। वही दूसरे नंबर पर आता है महिंद्रा का ट्रैक्टर, जिसका नाम जॉन डियर टोचन किंग है। इसकी कीमत 8 लाख रुपए है। वही पहले नंबर पर आता है निशु देशवाल का सबसे पसंदीदा ट्रैक्टर स्वराज 724, जिसकी कीमत 10 लाख रुपए है।